नमस्कार, आप देख रहे प्राइम टीवी। मैं हूं आपके साथ आरती तिवारी। बड़ी खबर का रुख करेंगे जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 20 दिन के अंदर दूसरी बार बिहार जाने वाले हैं। वो आज सिवान के जसौली में जनसभा को संबोधित करेंगे और इसके साथ ही बिहार वासियों को 5,736 करोड़ रुपए की 22 विकास योजनाओं की सौगात देने वाले हैं। पीएम मोदी के कार्यक्रम को लेकर सारी तैयारियां पूरी कर ली जा चुकी है और पाटलिपुत्र जंक्शन से गोरखपुर के बीच चलने वाली एक और वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखाई जाएगी। बताइए जा रहा है कि प्रधानमंत्री शहरी प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 53,666 लाभार्थियों के खाते में पहली किस्त के रूप में कुल 51,000 रुपए की राशि स्थानांतरित करेंगे। इसके अलावा 6,684 शहरी गरीब परिवारों को पक्के मकान की चाबी सौंप कर गृह प्रवेश भी कराया जाएगा। प्रधानमंत्री इस दौरान अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत 11 परियोजनाओं और नमामि गंगे मिशन के तहत 4 परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे, जिन पर कुल 2,957 करोड़ रुपए खर्च किए गए, बल्कि स्थानीय आवश्यकता के अनुसार सुनिश्चित भी किया जाना है। यूपी में आज एक और एक्सप्रेसवे की सौगात सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ देने वाले हैं। गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे खुलने को तैयार है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज 20 जून यानी कि गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करने जा रहे हैं। इसके बाद वो चालू भी हो जाएगा। बताते चले कि गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे की कुल 91.35 किलोमीटर की दूरी 1 घंटे से भी कम समय में तय कर ली जा सकती है। यही नहीं, इस लिंक एक्सप्रेसवे से होकर आजमगढ़ से पूर्वांचल एक्सप्रेसवे होते हुए लोगों को गोरखपुर से लखनऊ पहुंचने में महज 3.5 घंटे का सिर्फ समय लगेगा। इसके साथ लखनऊ के बाद भी आगरा यमुना एक्सप्रेसवे के जरिए पूर्वांचल से दिल्ली तक सफर आपके लिए आसान होने वाला है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गुरुवार को लोक निर्माण विभाग की प्रमुख योजनाओं के क्रियान्वयन और आगामी रणनीति के संबंध में उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की। इस बैठक में विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ साथ राज्य के समस्त जिलाधिकारीगण, विभिन्न विधानसभा के जनप्रतिनिधि और संबंधित विभाग के अधिकारी आपको बता दें कि वर्चुअल माध्यम से सम्मिलित हुए थे। बैठक की शुरुआत मुख्यमंत्री ने स्पष्ट निर्देश दिए कि लोक निर्माण विभाग की प्रमुख 18 योजनाओं के अंतर्गत प्रदेश के सभी 75 जिलों से 30 जून तक प्रस्ताव अनिवार्य रूप से प्राप्त हो जाने चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि जिलाधिकारी स्थानीय प्रतिनिधियों से समन्वय स्थापित करते हुए स्थानीय आवश्यकताओं के अनुरूप प्रस्ताव को तैयार कर समय सीमा लगातार उसी सीमा में हस्तांतरित करें। मुख्यमंत्री ने कहा, विकास का लाभ राजनीतिक क्षेत्र पर नहीं होना चाहिए। और खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां एक ट्वीट ने सियासी हलचल पैदा कर दी है। जी हां, लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने अपने 55वें जन्मदिन के मौके पर उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन को लेकर स्पष्ट संकेत दे दिए हैं। साथ ही अखिलेश यादव की शुभकामनाओं का जवाब देते हुए राहुल गांधी ने साथ मिलकर डटकर लड़ने की बात कही है और खासकर पीडीए वर्ग की आवाज को सड़क से संसद तक पहुंचाने का संकल्प दोहराया। बताया जा रहा कि अखिलेश यादव द्वारा जन्मदिन पर बधाई देने पर राहुल गांधी ने उन्हें दिल से धन्यवाद दिया और अपने आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा, अखिलेश जी, आपकी शुभकामनाओं से जहां मैं अभिभूत हूं, दिल से धन्यवाद। उत्तर प्रदेश की जनता, खासकर पीडीए की आवाज को हम सड़क से संसद तक पहुंचाने में मजबूती से साथ रहेंगे, साथ मिलकर डटकर। और इस बयान को आगामी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सपा कांग्रेस गठबंधन के जारी रहने के संकेत माने जा रहे हैं। अब बात करेंगे मौसम की, जहां राहत लोगों को मिली है और इसी के साथ साथ आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में मानसून की एंट्री के बाद से राजधानी लखनऊ में बीते गुरुवार से बारिश का सिलसिला जारी रहा। मौसम विभाग ने पूर्व अनुमान और पश्चिमी यूपी के कई हिस्सों में भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया और इस दौरान यूपी के अधिकांश जिलों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी, जिससे लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य के कई हिस्सों में बारिश की गतिविधियां तेज होंगी और अगले 3 दिनों तक भारी बारिश की
संभावनाएं जताई गई हैं। लखनऊ स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह ने बताया कि मानसून के सक्रिय होने के साथ प्रदेश में वर्षा में व्यापक वृद्धि होने की संभावना है। और आपको बता दें कि मौसम लगातार ठंडा और साथ ही आपको बता दें कि राहत देने वाला है। प्रयागराज समेत 62 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इसमें से कई जिलों में बारिश से बहुत अधिक बारिश होने की अनुमान जताए गए हैं। बुलंदशहर के खुर्जानगर कोतवाली क्षेत्र के विकासनगर कॉलोनी में एक दर्दनाक घटना सामने आई, जहां एक 17 साल के छात्र ने जहां अपने दादा की लाइसेंसी पिस्टल से कनपट्टी पर सटाकर गोली मारकर आत्महत्या कर ली। घटना का पता तब चला जब छात्र का शव घर की छत पर पड़ा मिला। वहीं पुलिस ने मौके पर पहुंचकर घटनास्थल से मृतक के दादा की लाइसेंसी पिस्टल बरामद की है। फिलहाल आत्महत्या के कारणों का पता नहीं चल पाया है। हरदोई के भरखानी में ब्लॉक मुख्यालय के पास संदिग्ध परिस्थितियों में एक शव मिला है। युवक का शव मिलने की जानकारी है। कुछ दूरी पर उसकी बाइक और गांव का ही एक युवक घायल अवस्था में मिला। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर घायल को पाली पीएससी में भर्ती कराया। घायल युवक लगातार संदिग्ध बयान दे रहा है, जिससे मामला स्पष्ट नहीं हो पा रहा है। पुलिस दुर्घटना और हत्या दोनों एंगल से मामले की जांच कर रही है। प्राइम उत्तर प्रदेश में फिलहाल इतना ही। देखते रहे प्राइम टीवी।